सुबह सुबह चिंटू चिड़िया गाना गा रही थी। टी टी टी, कितना सुंदर दिन है। बाओ बाओ, मैं भी खेलना रुको चिंटू, पकड़ सकते हो तो पक दो। तभी अचानक तेज बारिश शुरू हो गया। ओह नो! बारिश! जल्दी छुपते हैं। थैंक यू मोटी। दोस्त हमेशा हेल्प करते हैं। बारिश के बाद दोनों खुशी से नाचने लगे। डॉगी और चिड़िया प्यारे, दोनों दोस्त सबसे न्यारे।